हेलो फ्रेंड्स, यूएफआई हैंडसेट सॉल्यूशन को सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करें। फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आया हूँ कूलपेड 1803 यानी कि मेगा 5C। इसमें फ्रेंड्स एफआरपी लगा हुआ है। मैं आपको ठीक से दिखा देता हूँ। कूलपेड मैं आपको नेक्स्ट करके दिखाता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मेरी आईडी मांग रहा है, तो इसको कैसे हटाना है, कैसे रिमूव करना है, तो मैं आपको दिखाता हूँ। पहले इसका मॉडल भी दिखा देता हूँ अंदर से। मैं सेट को ऑफ करता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मॉडल इसका 1803 मेगा 5C। तो इसका एफआरपी कैसे रिमूव करेंगे ये फ्रेंड्स? बाईपास तो नहीं होगा क्योंकि ये अपडेट हो चुका है। इसका जो टॉलबैक वर्ज़न है 7 पॉइंट्स कुछ है। अगर 5 पॉइंट होता तो आप इसको बाईपास कर सकते थे। तो फ्रेंड्स, इसको कैसे रिमूव करना है, तो चलिए मैं आपको पीसी पर अपने ले चलता हूँ। फ्रेंड्स, हम अपने पीसी पर आ चुके हैं। तो फ्रेंड्स, मैं अपना मिराकल 2.82 क्रैक जो है उसको ओपन करता हूँ। मैं फ्रेंड्स एकदम लाइव दिखाता हूँ, कोई भी कटिंग कहीं कुछ नहीं करता हूँ वीडियो में। बहुत से यूट्यूबर वीडियो को कट कर कर डाल देते हैं और सेट पहले ही करके रख देते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसा मैं कुछ नहीं करता हूँ, आपके सामने एकदम लाइव दिखाता हूँ। फ्रेंड, मैं इसकी सिम निकाल देता हूँ, 1 मिनट। सिम मैंने निकाल दी है। फ्रेंड्स, मेरा ये 2.82 क्रैक जो है वो ऑन हो गया। तो मैं एसपीडी पर आता हूँ। एसपीडी पर आने के बाद आपको क्या करना है, एफआरपी रीसेट पर आना है। उसके बाद जो यहाँ चूज़ टाइप लिखा हुआ है उसको सिलेक्ट करना है और आपको इसमें सीपीयू यानी कि एसपीडी, इसमें आपको एसपीडी 9850 ईएमसी देखना है कहाँ है। 9850। ये फ्रेंड्स मेरा 9850 ईएमसी, मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया है। आपको रीसेट पर रहने देना है, एफआरपी रीसेट, और स्टार्ट पर बटन पर क्लिक कर देना है। अब मैं यूएसबी इंसर्ट करता हूँ, इसमें बैटरी लगा देता हूँ। वॉल्यूम डाउन को आपको दबा कर रखना है और यूएसबी इंसर्ट कर देना है। देखिए फ्रेंड्स, देखिए प्रोसेसिंग चालू हो गई है फ्रेंड्स इसकी। अगर आप ऑटो पर रखेंगे तो ये आपका एरर दिखाएगा, बूट एरर दिखाएगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है, कोई परेशानी आती है, तो मुझे कमेंट ज़रूर करें फ्रेंड्स, मैं आपको उसका जवाब तुरंत दूंगा। मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें, यूएफआई हैंडसेट सॉल्यूशन को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, जब ये डन आ जाए तो आपको मोबाइल को निकाल लेना है। लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है कि एसपीडी के जो सीपीयू है वो मिराकल में बहुत ही दिक्कत करता है, एफआरपी रीसेट नहीं हो पाता है, तो हमको फिर उसका फ्लैशिंग करना पड़ता है। और फ्लैशिंग में भी थोड़ा सेट का डेड का रिस्क रहता है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा सेट ऑन हो चुका है। वैसे मैं आपको दिखा देता हूँ इधर को। मैं एकदम लाइव दिखा रहा हूँ आपको फ्रेंड्स, मैंने कुछ भी नहीं किया इसमें। देखिए मेरा ड्राइवर भी इंस्टॉल कर रहा है ये, मैं आपको दिखा देता हूँ। और एफआरपी रीसेट भी डन लिख कर आ चुका है नीचे।
फ्रेंड्स, आपको वीडियो को कट नहीं करना है। कहीं कहीं ऐसा होता है जो अगर छूट जाए तो काफ़ी कंफ्यूजिंग रहती है। देखिए फ्रेंड्स, कंटिन्यू करते हैं हम इसको। स्किप कर दिया है मैंने इसको। नेक्स्ट करना है, नॉट नाउ करना है। मैं आपको पास से दिखा देता हूँ, 1 मिनट। देखिए फ्रेंड्स, मोर पर करना है, फिर मोर कर देना है, एक्सेप्ट कर देना है। फ्रेंड्स, मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं आपको बॉक्स और विदाउट बॉक्स के वीडियो लेकर आता रहूँगा। अगर आप मेरी वीडियो को शेयर ज़रूर करें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें फ्रेंड्स। मैं फ्रेंड्स रियल ही वीडियो लेकर आता हूँ, कोई फेक वीडियो नहीं लेकर आता, जो कि बहुत से लोग देखकर कुछ सीखें। ये सेट हमारा ऑन हो चुका है। हम एक बार इसका सेटिंग में अबाउट में जाते हैं, सिस्टम अबाउट फ़ोन आ गया है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा सारा कुछ मैं आपको ठीक से दिखा देता हूँ। थोड़ा फोकस कर देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, 1803 और जो एंड्रॉयड वर्जन है 8.1.0, 1 GB रैम, 20 बिट वर्जन भी है हमारा, सारा कुछ गोल्ड नंबर भी है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स, हमारा सेट एकदम 100% ओके हुआ। हमारे कोई एरर वगैरह कुछ नहीं आएगा इसमें। मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें फ्रेंड्स। थैंक यू फ्रेंड्स।